हमारे पास में ये डेल लैटिट्यूड E54 सीरीज़ का एक लैपटॉप है। इसके कीबोर्ड को रिप्लेस करना है हमें। सबसे पहले हमें इसकी बैटरी को रिमूव कर लेना है। यह कनेक्टर लगा हुआ है। ये ओपनर की मदद से तो इसे हमें निकाल लेना है। अब यहाँ पर कीबोर्ड में कुछ छोटे-छोटे स्क्रू लगे हुए हैं। कीबोर्ड के कनेक्टर निकालने के बाद में यहाँ भी एक कनेक्टर है। मैंने दोनों निकाल दिए क्योंकि कौन सा बैकलाइट का कनेक्टर है वो मुझे नहीं पता है। तो ये सारे कनेक्टर हमने निकाल दिया है। ये हमारा न्यू कीबोर्ड है।